दोस्तों आपको पता है कि एक रोड रोलर कितना पावरफुल होता है। क्या होगा इसके नीचे एक बाइक को रख दिया जाए और उसके ऊपर से एक रोड रोलर को चलाया जाए तो बाइक को कुछ इस प्रकार से रोड पर खड़ा कर दिया जाता है और वहां पर रोड रोलर भी तैयार है। इस एक्सपेरिमेंट को किया है अमित भाई ने, इसलिए वीडियो का सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। चलिए देखते हैं क्या होगा। इसके पहले मैं एक आपको बात बता दूं, अगर आप इंडिया से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में अपना नाम बताइएगा कि आपका क्या नाम है। बाइक के ऊपर रोड रोलर चलाने से कुछ इस प्रकार से बाइक का हाल हो जाता है, जो कि आप एक स्क्रीन पर देख सकते हो क्या हाल हुआ है बाइक का।